Hello students, myself Rakesh Mishra. In previous video lecture, you have learned the nucleic acid and their concept discovery. That is, how the nucleic acid discovered and what was its earlier name. As you all know, earlier name of nucleic acid was nuclei. Later, due to the acidic property, the nuclei named as the nucleic acid. And it was found in the nucleus, so the named as the nuclei. So, a lot of historical perspective that was over in previous video lecture. In previous video lecture, you have learned the nucleic acid commonly consists of the polynucleotide chain, the single nucleotide and several polynucleotide chain. It means nucleic acids are the polymer having the monomeric unit nucleotide. As you all know, without monomeric unit and without the structure of monomeric unit, you don't have any idea whatever the structure of polymeric. So, as like the carbohydrates, the monomeric units, monosaccharides, after getting the structure of glucose as a monomeric unit, you are able to make the structure of disaccharides later than the polysaccharides as a polymeric unit. Similarly, as like the protein, if you got the idea of amino acids and their structure, you will have to get the idea of similarly the dipeptide, tripeptide and polypeptide. Similarly, as like the carbohydrates and protein, if you have got the idea of the monomeric units of nucleotides, then you will get the chance to draw the structure of a single dinucleotide, trinucleotide or polynucleotide. But nucleic acid and their monomeric units are more complicated. As I have told you, the monomeric units of carbohydrates are the glucose having the single component C6H12O6. Similarly, the monomeric units of proteins are having the single structure, that is amino acids. Amino acids may be the lysine, leucine, anyone. But for the structure of monomeric units only, that is structure of nucleic acid, you need to have the three different things. For the single nucleotide, this is the single nucleotide, it forms the polynucleotide. And this is the monomer or monomeric unit. The dinucleotide, trinucleotide, tetranucleotide, penta and so on. So it form the polynucleotide or it is the nucleic acid. So basically the nucleic acids are the polymer of polynucleotide having the monomeric unit, the nucleotide. As you all know, nucleotide required phosphoric acid. It is sometimes known as the phosphate. And nitrogenous base. And pentose sugar. That's why the monomeric unit's structure of nucleic acid is more complicated than the carbohydrates and protein. Because for the structure of monomeric units of nucleic acid, you need to have the structure of phosphoric acid, nitrogenous base and pentose sugar. These three collectively form the single units of nucleotide. And later, for the second type of nucleotide, all these things also required. It means it is not easier to draw the nucleic acid. So be conscious along with the video lecture. I will first of all introduce you the basic structure of phosphoric acid, all kinds of nitrogenous base and the pentose sugar. Later I will also aware you how to link these to form the single nucleotide and how to link the single nucleotide with another one to form the dinucleotide.
So first of all, you need to know whatever among them is nucleoside. As you all know, nucleoside plus phosphoric acid form the nucleotide. So these two form the nucleoside. These two form nucleoside. These two form the nucleoside, and nucleoside along with the phosphoric acid form the nucleotide, and several nucleotide form the polynucleotide, and each polynucleotide called nucleic acid. It may be RNA or DNA. So let I introduce you whatever the structure of phosphoric acid, later than the nitrogenous base pair. Now the structure of first. Structure of phosphoric acid. Structure of phosphoric acid, sometimes it is known as phosphate. As you all know the formula for phosphoric acid, formula for phosphoric acid is H3PO4. H3PO4. And structure, as you all know, phosphorus may consist maximum 5 bond. So this one is the phosphorus, oxygen, OH. This is the structure of phosphoric acid, that is phosphate molecules having the H3PO4 as the formula. And this is very important to know that how to draw the structure of, how to make the structure of phosphoric acid or phosphate radicals. This is the phosphate group, centralized phosphate group having 5 bonds, 1, 2, 3, 4, 5, and number of hydrogen is 3, 1, 2, 3, number of oxygen is 4, 1, 2, 3, 4. So S3PO4. The structure of S3PO4 is clear. Now back to the structure of nitrogenous base pair. You should note down the structure of phosphoric acid. Now back to the structure of nitrogenous base. Structure of nitrogenous base. सबका structure आप commonly note करके रखेंगे. प्रॉब्लम तब आएगी जब हम न्यूक्लियोसाइड को जोड़ेंगे न्यूक्लियोटाइड और न्यूक्लियोटाइड से दूसरा न्यूक्लियोटाइड जोड़ेंगे. जब हम एक न्यूक्लियोटाइड बनाएंगे तो एटलीस्ट हमको फॉस्फोरिक एसिड सबने कॉमन होगा. नाइट्रोजिनस बेस पेयर बदलते रहते हैं, पेंटोज शुगर बदलता रहता है, कभी राइबोज होगा कभी डी ऑक्सी राइबोज होगा. लास्ट वीडियो में उन्होंने बताया था पेंटोज शुगर में कभी एडिनिन होगा, कभी गुआनिन होगा, कभी साइटोसिन होगा, कभी थियामिन होगा. लास्ट टाइम मैंने बताया था पेंटोज nitrogenous base are basically two types, purine base and pyrimidine base. Purine base are bicyclic. It is bicyclic and it is monocyclic. That's why the polymer of nucleic acid called heterocyclic, because not only purine base able to form the single type of nucleotide, that is single type of nucleic acid. For the single type of nucleic acid, either the DNA or RNA, at least two purine base and two pyrimidine base required. It means at least two bicyclic and at least two monocyclic compound required for the synthesis of the single polymer of nucleic acid. That's why the polymer of nucleic acid called heterocyclic polymer. Hetero means different, cyclic means the cycle. Here the two cycle required for the synthesis of, for the structure of purine base, and only one structure required, only one basic plate form required for the structure of the monocyclic. In bicyclic, you have to learn the adenine, guanine,
while in pyrimidine, that is in monocycline, the cytosine, thiamine and uracil. In last video lecture you have learned for the synthesis of DNA adenine, guanine, cytosine, thiamine required, and for the synthesis of RNA adenine, guanine, cytosine and uracil required. It means at least 2 purine base and at least 2 pyrimidine base is required for the synthesis of DNA and RNA. And from pentose sugar, the ribose sugar will be in the synthesis of RNA, and deoxyribose sugar will be in the synthesis of DNA. Later I will introduce you whatever they are structure, but first of all you need to know the structure of purine base. So let I erase it, and here I am going to draw the structure of purine base. First of all, for the structure of purine base, you need to know the basic structure of purine ring. Basic structure, if you got the idea of basic structure of purine ring, you will able to know whatever the structure of purine base. So here, the purine base, the basic structure of purine base is बना पाएंगे, ना ही गुआनिन बना पाएंगे, ठीक है? तो थोड़ा सा मैं बड़ा कर दूं ताकि आप चीजों को अच्छे से समझ सकें।
बॉन्डिंग समझ सकें और साथ में उसमें लिंकिंग कैसे सिक्स अमीनो प्यूरिन टू अमीनो सिक्स ऑक्सीक्यूरिन कहाँ पे जोड़ेंगे कैसे जोड़ेंगे। ठीक है चलो आते हैं। अभी जो मैंने ड्रॉ किया था वही चीज में बड़ा कर देना ताकि आप समझ लें एकदम अच्छे से। अभी जो मैंने ड्रॉ किया था सेम वही चीजें मैं यहाँ पे बड़ा कर दे रहा हूँ ताकि एकदम आप अच्छे से समझे और कोई प्रॉब्लम ना हो, कोई आपको प्रॉब्लम ना हो, इसीलिए मैं यहाँ पे आपको बॉन्डिंग समझा रहा हूँ। ठीक है बॉन्डिंग आप अच्छे से समझ लीजिए तो कहीं से कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ठीक बॉन्डिंग आपको समझना है, बॉन्डिंग आप समझ लीजिए कहीं से कोई प्रॉब्लम नहीं। देखो बॉन्डिंग में नंबरिंग सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। नंबरिंग क्या मैं बोला था 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 बहुत आसानी से हम सीखेंगे एडेनिन और ग्वानिन का स्ट्रक्चर बनाना। ठीक है तो ये हमारा हो गया बॉन्डिंग। अभी आपको क्या चेक करना है क्वार्टर मैंने असाइन कर दिया, ये अभी आपको चेक करना है कि कार्बन पे मैक्सिमम 4 बॉन्ड हो इससे ज्यादा ना हो। ठीक है नाइट्रोजन पे मैक्सिमम 3 बॉन्ड हो इससे ज्यादा ना हो, ऑक्सीजन पे मैक्सिमम 2 बॉन्ड हो इससे ज्यादा ना हो। यानी कि कार्बन पे मैक्सिमम 4 बॉन्ड, नाइट्रोजन पे मैक्सिमम 3 बॉन्ड, ऑक्सीजन पे मैक्सिमम 2 बॉन्ड, ये इससे ज्यादा होगा तो आपका कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आएगा। थोड़ा सा मैं स्क्रीन पे ले रहा हूँ उसको। कार्बन पे मैक्सिमम 4 बॉन्ड, नाइट्रोजन पे मैक्सिमम 3 बॉन्ड और ऑक्सीजन पे मैक्सिमम 2 बॉन्ड, इससे ज्यादा कहीं हो गया तो प्रॉब्लम आना शुरू हो जाएगा। अब आपको ड्रॉ करना है किसका स्ट्रक्चर, एडिनिन का। एडिनिन का मैंने आईयूपीएसी नेम लिख रखा है 6 अमीनो प्यूरीन और ग्वानिन का 2 अमीनो 6 ऑक्सीक्यूरिन। यानी सबसे पहले एडिनिन का स्ट्रक्चर अगर ड्रॉ कर रहे हैं तो इसका नाम रखना है 6 अमीनो प्यूरीन। तो प्यूरीन तो है ही, 6 वाले पोजीशन पे एमीन ग्रुप जोड़ देंगे। एमीन क्या होता है भाई NH2, तो 6 वाले पोजीशन पे ये हाइड्रोजन को रिप्लेस कर देंगे और यहाँ पे लगा देंगे NH2। ये स्ट्रक्चर हो गया 6 अमीनो प्यूरीन यानी एडिनिन का। ठीक है ना 6 अमीनो प्यूरीन यानी कि एडिनिन। क्लियर है आसान है ना, बस आपको लर्न करना क्या था, सिर्फ आपको बेसिक प्लेटफॉर्म जो अभी मैंने बताया था बस NH2 को हटा के एस लगा दी, बेसिक प्लेटफॉर्म आपको याद हो गया किसका, प्यूरीन रिंग का, एडिनिन बना लिया, ग्वानिन बना लिया, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो ये एडिनिन हो गया, आप स्ट्रक्चर नोट कर लीजिए, फिर मैं बना रहा हूँ ग्वानिन का स्ट्रक्चर, कोई प्रॉब्लम नहीं। प्रॉब्लम सिर्फ आपको लर्न करना है क्या, प्यूरीन बेस का क्लियर ना, सिर्फ प्यूरीन बेस का कॉमन स्ट्रक्चर बाई साइक्लिक स्ट्रक्चर लर्न करना है। ये बाई साइक्लिक है, इस वजह से ये हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड बना है। अभी आते हैं, अब आपको लर्न क्या करना है, 2 अमीनो 6 ऑक्सी प्यूरीन को लर्न करना है, बताना है 2 अमीनो 6 ऑक्सी प्यूरीन को अभी लर्न करना है। तो अभी 2 अमीनो 6 ऑक्सी प्यूरीन को कैसे लर्न करेंगे, देखो जो 2 वाला पार्ट है, ये देखो ये हमारा 2 वाला पार्ट है, इस पे ऑक्सीजन जोड़ देंगे और छठे नंबर पे क्या जोड़ देंगे, इस पे 2 की जगह पे क्या जोड़ेंगे, एमीन ग्रुप जोड़ेंगे। यहाँ पे 2 की जगह पे एमीन ग्रुप, यानी ये जो हाइड्रोजन को मैंने रिप्लेस किया था, यहाँ पे हाइड्रोजन को रिप्लेस करके आपने NH2 लगाया था, वही काम यहाँ पे करेंगे। तो ये हाइड्रोजन को मैं रिप्लेस कर दिया और यहाँ पे क्या लग गया NH2, यहाँ पे क्या लग गया NH2। अब आपको क्या करना है, 6 ऑक्सी लिखा है ना, तो 6 की जगह पे आप क्या लगा देंगे, ऑक्सीजन लगा देंगे। तो यहाँ पे क्या हो गया, 6 की जगह पे ऑक्सीजन को डबल बॉन्ड से जोड़ना है, ऑक्सीजन को यहाँ पे मैं क्या कर दिया, डबल बॉन्ड से जोड़ दिया। लेकिन एक लोचा आ रहा है, क्या आ रहा है, ये कार्बन पे देखो 5 बॉन्ड हो जा रहे हैं, कार्बन पे कितने बॉन्ड हो जा रहे हैं, 5 बॉन्ड हो जा रहे हैं, यही प्रॉब्लम आ रहा है। देखो 1, 2, 3, 4, 5 तो ये बॉन्ड को यहाँ से हटा के बाहर यहाँ पे हाइड्रोजन जोड़ देते हैं। तो ये हमारा हो गया क्लियर एक कॉन्सेप्ट किसका, 6 अमीनो और 2 अमीनो 6 ऑक्सी प्यूरीन। अभी देखो 2 अमीनो 6 ऑक्सी और पूरा प्यूरीन रिंग है, यानी ये क्या हो जाएगा 2 अमीनो 6 ऑक्सी प्यूरीन। और ये किसका स्ट्रक्चर हो गया, ये स्ट्रक्चर हो गया तुम्हारा ग्वानिन का, इसका स्ट्रक्चर हो गया ग्वानिन। क्लियर है ना, ये आपको जानना है, ये समझना है। इसमें
हम बॉन्डिंग चेक करेंगे, इसमें हम क्या चेक करेंगे, कार्बन पे, नाइट्रोजन पे, ऑक्सीजन पे बॉन्डिंग चेक करेंगे। तो कार्बन को पहले चेक कर लेते हैं 1, 2, 3 को, नाइट्रोजन पे 1, 2, 3 सक्सेस है, कार्बन पे देखिए 1, 2, 3 को, यहाँ पे सक्सेस है नाइट्रोजन 1, 2, 3, कार्बन 1, 2, 3 को, कार्बन 1, 2, 3, और उधर तो कोई सवाल ही नहीं होता, उधर तो ऑलरेडी काउंट होता, उधर तो नया कोई एडिशन नहीं होता। तो ये हमारा हो गया गुआनिन का स्ट्रक्चर, और इससे पहले यहाँ पर रिप्लेस किया था नाइट्रोजन को एज यूजुअल, बाकी प्यूरिन बेस को रहने दिया था, तो ये हो गया था स्ट्रक्चर हमारा कॉमन प्यूरिन रिंग का, ठीक है। तो ये हमारा एडेनिन और गुआनिन का स्ट्रक्चर क्लियर हो गया। अब आते हैं पिरिमिडिन रिंग की स्ट्रक्चर जानते हैं, और फिर लिखते हैं साइटोसिन, थियामाइन और यूरासिल का स्ट्रक्चर। अब आते हैं स्ट्रक्चर ऑफ पिरिमिडिन रिंग, सेकेंड स्ट्रक्चर है पिरिमिडिन रिंग का। तो पिरिमिडिन रिंग का स्ट्रक्चर पहले आपको जानना है, फिर आपको उसके एग्जांपल, सबसे पहले पिरिमिडिन बेस के एग्जांपल आते हैं, ठीक है। तो पिरिमिडिन बेस में क्या क्या आता है, साइटोसिन, थियामाइन एंड यूरासिल, ये तीन आते हैं पिरिमिडिन रिंग में। ये पिरिमिडिन रिंग मतलब पिरिमिडिन बेस की मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। सबसे पहले हम ये क्या है, पिरिमिडिन बेस है, पिरिमिडिन बेसिस, साइटोसिन, थियामिन और यूरासिल क्या है, पिरिमिडिन बेस है, ठीक है। और पिरिमिडिन रिंग क्या होता है, मोनोसाइक्लिक होता है, नोट कर लो कॉपी में, ये क्या होता है, मोनोसाइक्लिक, ठीक है, ये क्या होता है, मोनोसाइक्लिक। और इससे पहले प्यूरिन बेस क्या था, वो बाईसाइक्लिक था, दोनों में यही बेसिक डिफरेंट था कि ये मोनोसाइक्लिक है और वो बाईसाइक्लिक था, दोनों मिलके ही न्यूक्लिक एसिड बनाते हैं, इस वजह से न्यूक्लिक एसिड हेट्रोसाइक्लिक होता है, क्लियर है। अब आते हैं साइटोसिन के बारे में, थोड़ा सा आपको डिटेल बताते हैं, साइटोसिन या थियामिन या फिर यूरासिल का स्ट्रक्चर जानने से पहले आपको एक जो है पिरिमिडिन रिंग का स्ट्रक्चर कॉमनली जानना पड़ेगा। जैसे आप आसानी से प्यूरिन रिंग के बारे में जान गए तो एडेनिन भी बना लिया, गुआनिन भी बना लिया, ऐसे ही अगर पिरिमिडिन रिंग के बारे में जान जाएंगे तो साइटोसिन, थियामिन और यूरासिल बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं। तो सबसे पहले हम एक कॉमन सा प्यूरिन पिरिमिडिन रिंग आपको बना के दिखा दे रहे हैं कैसे बनता है। नाइट्रोजन, कार्बन, कार्बन, यहाँ पर भी कार्बन है, ठीक है, ये कार्बन नाइट्रोजन एच डबल बॉन्ड। अभी आपको क्या देख रहा है, ये नाइट्रोजन ऑलरेडी थ्री बॉन्ड है, ठीक है, यहाँ हाइड्रोजन है, यहाँ पे हाइड्रोजन डबल हुआ है, यहाँ पे हाइड्रोजन डबल हुआ है, एक बॉन्ड यहाँ पे होता है, एक बॉन्ड यहाँ पे, ठीक है, और बाकी सब सेटिस्फाई है, बाकी सारे कार्बन सेटिस्फाई है। देखो इस कार्बन से शुरू करते हैं 1, 2, 3, 4, ये ऑलरेडी चार बॉन्ड है, कार्बन पे मैक्सिमम 4 बॉन्ड होते हैं, नाइट्रोजन 1, 2, 3 ऑलरेडी सेटिस्फाई, ये कार्बन 1, 2, 3, 4 ऑलरेडी सेटिस्फाई है, नाइट्रोजन 1, 2, 3 ये 3 बॉन्ड सेटिस्फाई है, कार्बन 1, 2, 3, 4 चार बॉन्ड सेटिस्फाई है, 1, 2, 3, 4 ये भी, मैंने सारे कार्बन और सभी नाइट्रोजन सेटिस्फाई है अपने 4 और 3 बॉन्ड्स, क्लियर है। ऑक्सीजन में 2 बॉन्ड होता है उधर दिया हुआ, नंबरिंग कैसे करते हैं, यहाँ से शुरू करते हैं नंबरिंग, 1, 2, 3, 4, 5, 6 एक चीज तो कॉमन है कि ये 2-ऑक्सी, ये बोलेंगे 2-ऑक्सी, चाहे वो साइटोसिन हो, चाहे थियामिन हो, चाहे यूरासिल हो, 2-ऑक्सी वर्ड तो कॉमन होगा। आईयूपीएसी नेम पे आते हैं साइटोसिन, 2-ऑक्सी 6-एमिनो, और इसके लिए लगेगा पिरिमिडीन, पिरिमिडीन 2-ऑक्सी 6-एमिनो पिरिमिडीन, क्लियर है ना, 2-ऑक्सी 6-एमिनो पिरिमिडीन, ये किसका फॉर्मूला हो जाएगा, ये आईपीसी नेम है साइटोसिन, ठीक है। अब आते हैं थियामाइन का, 2-6-डाइऑक्सी-5-मेथिल पिरिमिडीन, ये आईपीसी नेम है थियामिन का, और यूरासिल का सबसे सिंपल स्ट्रक्चर होता है 2-6-डाइऑक्सी पिरिमिडीन,
सबका फॉर्मूला, सबका स्ट्रक्चर बताएंगे, सबका स्ट्रक्चर समझाएंगे। देखो सबसे पहले हम आते हैं साइटोसिन। साइटोसिन में क्या है, 2-ऑक्सी-6-अमीनो-पिरिमिडीन, यानी कि दो नंबर पे ऑक्सी यानी ऑक्सीजन होगा, 6-अमीनो-पिरिमिडीन यानी कि छठे नंबर पे एमीन ग्रुप होगा, तब जाकर के पिरिमिडीन नहीं तो है ही, यानी कि 2-ऑक्सी तो है ऑलरेडी, 6 नंबर पे हाइड्रोजन को हटा करके एमीन ग्रुप जोड़ देंगे, ऐसे इसको हटा करके एमीन ग्रुप ऐसे जोड़ देंगे, NH2 जोड़ दिया, तो ये क्या हो गया, ये हो गया 2-ऑक्सी, कोई प्रॉब्लम नहीं, 2-ऑक्सी 6-अमीनो, 6-अमीनो पिरिमिडीन, यानी कि 2-ऑक्सी-6-अमीनो-पिरिमिडीन, ये किसका IUPAC ने बोला है, साइटोसिन का, और साइटोसिन का स्ट्रक्चर बन गया, साइटोसिन का स्ट्रक्चर आपके सामने है, बन गया आसानी से है, कोई प्रॉब्लम नहीं है आपको, प्रॉब्लम कब होगी जब आप फोकस नहीं करेंगे, तो 2-ऑक्सी ऑलरेडी 2-ऑक्सीजन, कोई बॉन्डिंग वगैरह अभी इधर उधर नहीं करना है, 6-अमीनो-पिरिमिडीन 6 नंबर हाइड्रोजन को हटा के एमीन ग्रुप जोड़ दो, हो गया पूरा, पिरिमिडीन तो है ही, ये पिरिमिडीन रिंग है, स्ट्रक्चर क्या है, स्ट्रक्चर ऑफ पिरिमिडीन रिंग है, क्लियर है ना। अब आते हैं नेक्स्ट, थियामिन को लिखना है 2-6-डाइऑक्सी, 2 पे भी ऑक्सी, 6 पे भी ऑक्सी, और आगे एक लोचा है 5-मेथिल-पिरिमिडीन, यानी कि यहाँ पे मेथिल ग्रुप CH3 ग्रुप जोड़ेंगे, पिरिमिडीन तो है ही, यानी कि 2-ऑक्सी कॉमन रहने दे रहे हैं, 6 नंबर पे ऑक्सी लगा देना, ऑक्सीजन लगा देना, ठीक है, तो 6 नंबर पे जब आप ऑक्सीजन लगाएंगे, इसको मिटाएंगे, ठीक है, 6 नंबर पे ऑक्सीजन लगाएंगे तो आपको एक एक लोचा नजर आएगा, लोचा क्या, कार्बन पे हो जा रहे हैं 5 बॉन्ड, 2 बॉन्ड ऊपर, 2 बॉन्ड इधर, 1 बॉन्ड, 5 बॉन्ड, यानी कि जब कार्बन पे 5 बॉन्ड हो जाए तो नाइट्रोजन पे, यहाँ पे देखो नाइट्रोजन पे 3 बॉन्ड है, तो उससे एक हाइड्रोजन का बॉन्ड बाहर निकल के चला जाएगा, तो ये जो बॉन्ड है, ये बॉन्ड निकल के यहाँ बाहर चला गया, यानी नाइट्रोजन पे अब जो है, ये जो हाइड्रोजन रिप्लेस हुआ था यहाँ पे चला गया, हाइड्रोजन जो यहाँ से निकला था अब ये निकल के उधर चला गया, तो ये हो गया कार्बन पे 4 बॉन्ड, 1-2-3, नाइट्रोजन पे 3 बॉन्ड, तो ये 2-6-डाइऑक्सी तो हो गया, 2-6-डाइऑक्सी तो हो गया, ठीक है, 5-मेथिल-पिरिमिडीन यानी कि 5 नंबर पे मेथिल ग्रुप लगा देंगे, तो H को हटा करके CH3 जोड़ देंगे, CH3 मतलब मेथिल होता है, तो अब ये स्ट्रक्चर बन गया क्या, 2-6, 2 पे भी ऑक्सीजन और 6 पे भी ऑक्सीजन, मतलब कुल ऑक्सीजन कितना 2, तो डाइऑक्सी 5-मेथिल, 5वें नंबर पे मेथिल, और पूरा स्ट्रक्चर क्या है, पिरिमिडीन, तो ये पूरा पूरा क्या हो जाएगा, थियामिन का स्ट्रक्चर, ठीक है ना। देखो ये हो गया 2-6-डाइऑक्सी, 2-6-डाइऑक्सी, 5-मेथिल-पिरिमिडीन, 5-मेथिल पिरिमिडीन, और ये स्ट्रक्चर किसका हो गया, थियामाइन का, ये थियामाइन का स्ट्रक्चर हो गया, थियामिन बोलते हैं, 2-6-डाइऑक्सी, 2-ऑक्सी-6-ऑक्सी-डाइऑक्सी, 5-मेथिल-5-मेथिल-पिरिमिडीन। एक चीज और आपको बता दें, सिर्फ 2-6-डाइऑक्सी बोल देंगे, 2-6-डाइऑक्सी-पिरिमिडीन बोल देंगे, तो वो हो जाएगा किसका स्ट्रक्चर, यूरेसिल का, यानी कि हम इसको ढक ले ऐसे और एच लगा दें, यहाँ पे सिर्फ एच लगा दें, इसको हटा के एच लगा दिया, तो ये इसका स्ट्रक्चर हो गया यूरेसिल का, यानी कि यूरेसिल में और थियामिन में बहुत ज्यादा डिफरेंट नहीं है, थियामिन में और यूरेसिल में सिर्फ एक चीज का, ये मेथिल ग्रुप का डिफरेंस है, मेथिल हटा दिया तो थियामिन जो है क्या बन गया, यूरेसिल बन गया, मेथिल लगा दिया तो यूरेसिल क्या बन गया, यूरेसिल बन गया थियामिन। कभी कभी थियामिन को 5-मेथिल यूरेसिल भी बोलते हैं, इसी वजह से क्या बोलते हैं, इट इज ऑल्सो नोन एज 5-मेथिल यूरेसिल, 5-मेथिल यूरेसिल भी बोलते हैं, 5-मेथिल यूरेसिल। जैसे मान लो कि कोई बाबा है जो पूजा पाठ करता है, ठीक है, तो दूसरा बाबा आ गया टोपी लगा, बोलेंगे टोपी वाले बाबा, तीसरा आ गया बुलेट लेकर के, बुलेट वाले बाबा। बाबा का कॉमन टर्म यही है कि वो थोड़ा सा पूजा पाठ
धर्म कर्म। तो ऐसे ही यहाँ पर क्या है 2,6-डाइऑक्सी-5-मेथिल-पिरिमिडीन थियामिन है, तो सिर्फ 5 मेथिल हटा देने से वो यूरासिल बन जाता है, ठीक है ना। तो ये यूरासिल और थियामिन बहुत ज्यादा डिफरेंट नहीं है। अब थियामिन का स्ट्रक्चर क्लियर हो गया, यूरासिल आसानी से बना लेंगे, यूरासिल में कुछ नहीं करना है, सिर्फ आपको इसको हटा देना, इसको हटा दीजिए मेथिल को और यहाँ पे हाइड्रोजन लगा दीजिए। तो ये हो गया तुम्हारा 2,6-डाइऑक्सी-पिरिमिडीन, 2,6-डाइऑक्सी-पिरिमिडीन यानी इसका स्ट्रक्चर हो गया, ये हो गया आपका यूरासिल। वीडियो को आप देखेंगे, सुनेंगे और क्लास में समझेंगे। देखो आप अगर सो रहे हैं अभी या आपका दिमाग कहीं इधर उधर है, आप ये मानना है कि मुझसे नहीं डरेंगे तो आप पढ़ नहीं पाएंगे। ऑनलाइन है चाहे ऑफलाइन है, चाहे वीडियो डाउनलोड करके देख रहे हो चाहे यूट्यूब पे डायरेक्ट देख रहे हो, आप पढ़ नहीं पाएंगे। पढ़ेंगे कब, जब आप ये मान लेंगे कि सामने जो टीचर है वो मेरे टीचर है, उनसे मुझे डरना है, तो आप पढ़ना शुरू कर देंगे। क्लियर है ना। तो ये हम नाइट्रोजनस बेस का स्ट्रक्चर पढ़ लिए, फास्फोरिक एसिड का स्ट्रक्चर पढ़ लिए, अब हम पेंटो शुगर का स्ट्रक्चर, राइबो शुगर का और डी ऑक्सी राइबो शुगर का स्ट्रक्चर आपको बता दे रहे हैं। स्ट्रक्चर ऑफ पहला स्ट्रक्चर क्या था, फास्फोरिक एसिड। दूसरा स्ट्रक्चर क्या था, नाइट्रोजनस बेस। अभी क्या लिखना है, अब आपको लिखना है स्ट्रक्चर ऑफ पेंटोस शुगर, पेंटोस शुगर। कितने टाइप के शुगर थे भाई, दो टाइप, कौन कौन, राइबोस शुगर, जनरल फॉर्मूला C5H10O5 एंड डी ऑक्सी राइबोस शुगर, डी ऑक्सी राइबोस शुगर, यानी कि C5H10O4, यानी एटलीस्ट एक ऑक्सीजन कम, डी मीन्स कम, ठीक है, ऑक्सी मीन्स ऑक्सीजन। इसका कॉमन सा स्ट्रक्चर आप पढ़े होंगे पेंटोस शुगर में, तो ये जनरल पेंटोस शुगर है, इसका स्ट्रक्चर ऐसे बनाएंगे हम, इसके स्ट्रक्चर को हम इस तरह से बनाएंगे, कार्बन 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 कार्बन, ठीक है। छोड़ दिया जाता है, ठीक है, यहाँ हाइपोथेटिकली सब कुछ करिए कार्बन। तो ये
एक चीज यहाँ पे देख रहे हैं, स्टार मैं लगा दे रहा हूँ, एक चीज आप देख रहे हैं कि यहाँ पे स्टार लगाया है इसमें और उसमें, यही डिफरेंट है कि इसमें हाइड्रोजन, इसमें ऑक्सीजन, उसमें ऑक्सीजन नहीं, इसीलिए वो डी ऑक्सीराइबो शुगर है और ये क्या है, राइबो शुगर है। आई होप अब आपको फॉस्फेट यानी फॉस्फोरिक एसिड, नाइट्रोजिनस बेस यानी कि एडेनिन गुआनिन साइटोसिन थियामिन का स्ट्रक्चर अच्छे से मालूम चल गया होगा, पेंटोज शुगर का भी स्ट्रक्चर अच्छे से मालूम चल गया होगा। आई होप अब आप इस पर प्रैक्टिस करेंगे ताकि आपको अगले वीडियो सेशन में मैं न्यूक्लियोसाइड पहले बनाना सिखाऊंगा, फिर न्यूक्लियोटाइड बनाना सिखाऊंगा। तो पहले हम न्यूक्लियोसाइड पढ़ेंगे, फिर न्यूक्लियोटाइड पढ़ेंगे। आई होप उसमें आप कर ले जाएंगे, अगर इसमें प्रैक्टिस हो जाएगी तो, अगर इसमें प्रैक्टिस नहीं है तो आप कभी भी न्यूक्लियोसाइड नहीं सीख पाएंगे। ठीक है, तो जितने भी स्ट्रक्चर मैंने बनाया सबको आप बनाएंगे, कॉपी पे लिखेंगे और समझेंगे। आई होप आपको पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। ठीक है, लाइव क्लास में अगर आपको प्रॉब्लम है किसी भी स्ट्रक्चर से तो मेरे से डिस्कस कर सकते हैं। थैंक यू।